ठीक है, इस टाइप के 3-4 पीस हैं फिशर्स में, इसे हम फिशर बोलते हैं। एक पीस ये अवेलेबल है, मिल जाएगा। रेड आइज है इसकी, और एक पीस ये है इसके साथ का, ऑफलाइन है ये, ग्रीन ऑफलाइन स्प्लिट आइनो। ये दोनों मिल करके ये ऐसा बच्चा प्रोड्यूस करेंगे जिसकी फुल हेड रेड होगा।